सरकार ने निमेसुलाइड और पैरासिटामोल टैबलेट और क्लोफेनिरामाइन मैलेट और कोडीन सिरप सहित 14 निश्चित कॉम्बिनेशन वाली दवाओं पर प्रतिबंध लगा दिया है, जिसमें कहा गया है कि इन दवाओं के लिए कोई चिकित्सीय औचित्य नहीं है और यह लोगों के लिए जोखिम भरा हो सकता है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने इस संबंध में शुक्रवार को एक अधिसूचना जारी की थी। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने शुक्रवार को इस आशय की अधिसूचना जारी की और बताया कि प्रतिबंधित दवाओं में सामान्य संक्रमण जैसे सर्दी, खांसी, कफ, बुखार को ठीक करने वाली दवाएं शामिल हैं। प्रतिबंधित दवाओं में सामान्य संक्रमण, खांसी और बुखार के इलाज के लिए इस्तेमाल की जाने वाली दवाएं भी शामिल हैं, जिनमें निमेसुलाइड पैरासिटामोल की गोलियां, क्लोरफेनिरामाइन मैलेट कोडीन सिरप, फोल्कोडाइन प्रोमेथाजिन, एमोक्सिसिलिन ब्रोमहेक्सिन और ब्रोमहेक्सिन डेक्सट्रोमेथॉर्फन अमोनियम क्लोराइड मेंथॉल पैरासिटाम। विशेषज्ञ समिति की सिफारिशों के बाद यह कदम उठाया गया है। विशेषज्ञ समिति ने कहा कि इस एफडीसी फिक्स्ड डोज कॉम्बिनेशन के लिए कोई चिकित्सकीय औचित्य नहीं है और एफडीसी में मनुष्यों के लिए जोखिम शामिल हो सकता है। इसलिए व्यापक जनहित में 1940 के ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक्स एक्ट की धारा 26A के तहत इस एफडीसी के निर्माण, बिक्री या वितरण पर रोक लगाना आवश्यक है।